हाथ उठाएगा नहीं शर्माएगा। उठाइए यार, आपको इज्जत लूटने को मिलेगा। जो भाई गुंडा है वो भाई हाथ उठाएगा। प्लीज भाई हो, इधर से कोई गुंडा, सब हीरो है क्या? एक गुंडा मिला है, दूसरा गुंडा काला मिला है, इधर तीसरा गुंडा कोई भाई। अरे यार उठाइए। एक भाई हमारे मोछैले कपचिल भैया, एक गुंडा और तीसरा मिला है, लाजवाब गुंडा मिला है। आप ही है। एक और गुंडा मिला है जो गुज्जर जैसा मिला है। चौथा गुंडा मेरा भाई जो गुज्जर के साथ रहता था आज मेरे साथ आया है। मुझे खुशी इस बात का है कि आज ये रूपा के साथ लूटेगा। और भाई कोई गुंडा है, टोपी वाले दोनों भाई है। प्लीज आप लोग गुंडा बन जाते, बड़े अच्छे हैं, जोड़ी जमती है आप लोगों की। प्लीज गुंडा बन जाइए मेरे साथ। घबराने की बात नहीं है, बाद में पिटा जाइए पहले फिल्म ये फलाप कर दे। काहे घबरात हुआ? हम चाहते हैं जितने भाई गुंडा है सिर्फ 4 लोग मिले हैं। 2 इधर से मिले हैं, एक मेरा बड़ा भाई कपचिल मिला है, कपचिल मिला है, दूसरा गुज्जर के साथ घूमने वाला मिला है, तीसरा और कोई भाई मेरे साथ गुंडा। ये भी गुंडा है क्या? इसको मैं गुंडा नहीं बनाऊंगा। क्यों? क्योंकि जब भी मैं इसे कत्ल करने के लिए भेजता हूँ तो पगला बलात्कार करके आता है। मुझे अच्छा नहीं लगता है दोस्तों। आइए खूबसूरती का अंदाज, बारे गीत बारे गाना, ऐसा ऐसा गाना आगे बड़ा सोचे के पड़ गई। गाना आ गई ऐसा चटकर मरला गाल में, सट गई दीवार में। हम रहती तो लाते समर्थी देवलिया तोड़ के बहरे हो जाएगी। हाँ भैया जी जी बारे भैया, ऐसा चटकर मरला गाल में, सट गई दीवार में। तो उधर कम मरला हमारी असरत दीवार वाल तोड़ के बहरे हो जाएगी, तो क्या हॉस्पिटल ले जाएगा पर। बारे गीत बारे गाना, गाना चला ऐसा ऐसा गाना गला बहुत सोचे के पड़ी। 2 मिनट खातिर सोच ली। हाँ कल से ध्यान देते मोर भैया हो। गाना चल वो ठलाली से रोटी बोर के, पहले कदमी बहरे जाए तो दही चटावल जाए कि शुभ हो जाई, लेकिन आज की जमाना में वो ठलाली से रोटी बोर के खियावल जाता। किला खैले रहबा, बहरे कंपनी में काम करे जाइबा, कोनो मेलानो हाँ की दया सर ना पड़ी दोस्तों। हम कहिला कि बुरा समय में केहू शर्म ना होखी, मर जाइबा त देही पे एको कफन ना होखी। आज ले बड़ा उठलाली से रोटी बोर के खइले, दोबारा स्त्री के पेट से जन्म ना होखी, दोबारा स्त्री के पेट से जन्म ना होखी। एगो गाना औरी आ गई जेके सब सुनले हा। गाना चलल कि बतावा ये गोरी हमरा गन्ना के रस जाता कि ना, कहाँ जा था, जो लिखले हो जाना था, जो गावत हो वो जाना था। भैया सही है ना? गाना चलल कि बतावा ये गोरी हमरा गन्ना के रस तोरा घुड़ी में सही सही जाता कि ना। हम कहिला कि गीत गाना उल्टा सीधा गावे खातिर ना हा, लोग लाच के पर्दा लुटाए खातिर ना हा, भगवान उठ दिल में चूहे खातिर हो। गन्ना के रस झोली में गिरावे खातिर ना दोस्तों। सही है कि गलत है? सही है तो एक बार जोरदार ताली बजाएंगे। एक आध थ्योरी गाना आगे, बड़ा सोचे वाली बात है। एक आध थ्योरी गाना आगे देखा को गाना आगे पहले का माता बहनी छठ भूखल रहा तो उस समय सनी कुमार सनिया का देला। अरे अरे जी लगई हाथ जोर ए भौजी लइका होई, हमारी भौजी के को छोट लइका तन तुलतुला गावेला गनवा के दोहरावा था। अरे जी लगई हाथ जोर ए भौजी भैसे, यानी भाईसा होता तारा ज्यादा ना हो दोस्तों, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन एगो और गाना आ गई जेके खाली व्हाट्सएप चला वाला भाई हमार जानत हुआ, जितना व्हाट्सएप चला वाला भाई हुआ सिर्फ उहे जानत हुआ। एगो गाना आ गई, अरे तुम सुन के रही थी बारे गाना तबले कोनो मन बढ़ू गा देला, वही गानवा पर कोनो मन बढ़ू गा देला। अरे जवन जवन मन करे कौन गावालो एक कथानों की पूर्ति कीजिए, मुस्कुराइए मुस्कुराइए, थोड़ा सा ताली बजाइए भाई, ताली बजाइए। आइए आवाज देते हैं गाड़ी से खुशी